Okay, G, finally, we have started our recording, and today's session is about the budgeting. So, perpetually, what we are looking towards, ki hum dekhenge, ki hum kis tarah se ek software ka budget bana sakte hain, aur ek software ke budget ko, jab hum software development cycle ek decide kar rahe hote hain, ki hamare SDLC mein kitne parts aayenge, aur hum kitni cheezon ko dekhenge, then we have to look towards those things which are to be mentioned in this template. So starting with the basic deep details. So first of all, we will look towards those things which are parametric to the software development estimation template, which is already been given over here. So these template will enable you to have the understanding of what type of budgeting is actually involved in the overall software development process. So humne pehle is cheez ko discuss kiya tha, we have earlier discussed it about, but we want it to be understood by the students in a clear way, so that the students can bring a very clear understanding and they can develop this whole estimate template for their own project. So first of all, we look towards things which are already available over here, and those things are project management effort. This should be marked over here, and I will mark it over here like this one. So the project management effort mainly comprises with many things. That is, we are estimating the variable based upon ke hame kitni effort lagegi. Ab maine jo Kokomo aapko model diya tha, usme aapko effort calculation in e calculation ka option mila. Wo e calculation aapko kya de rahi hoti thi, jo variable de rahi hoti thi, wo variable aapne yahan nahi rakhna. Wo variable aapko ek aisi estimation de rahi hoti thi jo hamare paas aage aayegi. Magar hum agar ye overall ye dekhte hain ki if we likely add this project management effort for sake for management, we need to have a 30% share. So we just add 30 and we will get into the system with the 30%. Similarly, once we put an enter, this has to be updated. Now the project effort offices, which requires ki aapka jo mattress hai wo strong mattress hai, weak mattress hai, वो कौन सा मैट्रेस है. अगर वो स्ट्रॉन्ग मैट्रेस होगा तो उसका वेटेज ज्यादा होगा, अगर वो वीक मैट्रेस होगा तो उसका वेटेज उसी हिसाब से डिसाइड किया जाएगा. सो अगर मैं लेट सपोज यहाँ प्रोजेक्ट ऑफिस की एफर्ट देख रहा हूँ, लेट सपोज आप कहीं टावर इंस्टॉल करने के लिए जा रहे हैं, वहां पर अगर आप देखते हैं कि मैनेजमेंट की ओवरऑल एफर्ट कितनी लग रही है, या ओवरऑल मैनेजमेंट एफर्ट आप कितना कंज्यूम कर रहे हैं इसके अंदर, सो दैट विल bring you into a state where we can say ke ji jo hamari effort hai, agar hum simple effort calculate kar rahe hain yahan par project management effort ko, to we can say that effort refers to the number of labors unit required to complete a task activity or project jo ki humne kokomo mein nikali thi. Humme usme ye mil raha tha ki hamare paas एक वेरिएबल रिटर्न हो जाता था, जो कि मैंने वाइवा में पूछा भी था और बहुत सारे बच्चों से. आपकी क्लास में कुछ बच्चे असल में वाइवा मेरे पास बैठे थर्सडे वाली क्लास में दे रहे थे, सो उनसे मैंने इस क्यूरी को पूछा भी था. सो मेनली वी टुक इट एज अ मैन ऑफर ऑवर्स, बट ओवर हियर वी टुक द मैनेजमेंट ऑफिस एफर्ट एज दोज एक्टिविटी विच आर रिलेटिवली विद द ऑफिस. सो वी टेक इट फॉर एग्जाम्पशन 50% ऑफ द ओवरऑल बजट should be the variable comes up with. So for the control project office, control means ki wo kis tarah se usko timeline tak meet karega, us pe monitoring karega, agar kahin late hui hogi to usko mitigate karega. So we put a control budget to a overall 20% of the system, so that brings a 100% total. तो आप इसमें वेरिएबल ऐड करते चले जाएंगे. इनिशियली आप शुरू करेंगे अपने प्रोजेक्ट टाइटल से, यहाँ पर मेंशन करेंगे टाइटल. लेट सपोज योर टाइटल इज एट एंड
डॉग लैट कंप्लीट एड द टाइटल ओवर हियर एज yes cat and dog classification and after it we will mention the project leader name which is actually okay you can say the project leader can be Dr. Asim that simply add over here क्लियर सो फॉर तो दैट्स हाउ वी एड थिंग्स इनटू तो आप इस तरह से इसके अंदर एड कर सकते हैं चीजें उसके बाद आपके पास वर्क डे लेंथ आती है कि आप एक दिन में कितना काम करते हैं अगर आपका वर्किंग डे लेंथ एंड आवर्स है तो वी जस्ट सिंपली पुट दिस वेरिएबल एंड रिप्लेस जीरो विथ द वेरिएबल 8 दिन काम करता हूं एंड देन प्रेस एंड एंटर सो एस्टिमेटेड स्टार्ट डेट अब आपकी स्टार्ट डेट बेसिकली कहां पर आएगी स्टार्ट डेट आपकी आएगी जहां से आपने शुरू किया है और मेरा ख्याल है स्टार्ट डेट शैल बी 9th November 2021 तो 09/11/2021 शैल बी योर स्टार्ट डेट और उसके बाद आपकी एंड डेट आएगी एंड एंड डेट रिप्रेजेंट्स जब आपको ये खत्म करना है प्रोजेक्ट तो ये प्रोजेक्ट आपका जाके कहीं 30th या 31st मई को एंड होगा तो यू विल पुट 31st मई एंड दैट इज 31st मई 2022 ये डेट मैं इसको दोबारा देख लेता 09/2021 तो हमारे पास अब वैल्यू जो आ रही है वो आ रही है एस्टिमेटेड प्रोजेक्ट ड्यूरेशन इन वीक्स विच इज 33.4 अब कोशिश हम करेंगे कि किसी सूरत से ना इसको राउंड ऑफ कर लें सो हम प्रोजेक्ट एस्टिमेशन को या तो आगे बढ़ा लेते हैं या पीछे कर लेते हैं तो लेट सपोज हम इसकी एंडिंग डेट को ही चेंज कर सकते हैं एंडिंग डेट अगर हम थोड़े से शेड्यूल से आगे कर लें लेट्स सपोज वी आर लुकिंग फॉर June 3.7 weeks अभी भी कंप्लीट नहीं हुआ And that's 04. मैं इसको डीबग करने की कोशिश कर रहा हूं 6 June 2022 Goodness. थोड़ा सा आपको रिलेटिव देखना पड़ेगा लेट सपोज को 34 करना है सो आपको 34 करने के लिए मैं देखता हूं 03 जून व्हाट एन इनक्रेडिबल सॉर्ट ऑफ अ थिंग ओके सो द एग्जैक्ट डेट Which actually I found over here is the 4th of June 2022. So that which brings it 34 weeks. So 34 weeks means 17 into 17 weeks. So आपको यहाँ 16 यहाँ normally 36 weeks का होता है. 32 weeks 16 weeks का आपका semester होता है ना. मगर चूंकि हमने 2 weeks का question भी रखा है इसके अंदर जो आपको छुट्टियाँ और so on मिल गई. It started with the 34 weeks with it.
एम आई क्लियर एंड अंडरस्टैंडेबल टू ऑल ऑफ यू? अभी तक कोई सवाल? इफ देयर इज एनी क्वेश्चन यू कैन जस्ट आस्क मी नाउ. Surrendered means FYP to yes yes exactly and it से बिल्कुल यही मुराद होती है कि जब आपका P1 और P2 यानी FYP1 और FYP P2 combine करके कब खत्म होगा. So that will bring you an ending. Sir ये percentage किस हिसाब से लिखी हैं? ये percent आपके project के That's a very good question. अच्छा percent से मैं बताया था, मेरे ख्याल आप लोगों ने क्लास ज्वाइन देर से की है. Didn't you join the class on time? उमेर अकील, उसामा इफ्तिखार, हमाद, आपने क्लास टाइम पे ज्वाइन की है? तो मैंने अभी आपको बताया तो था कि हम जब भी इन वेरिएबल्स को लेते हैं तो हम प्रोजेक्ट मैनेजमेंट की एफर्ट को तीन बेसिक रूल्स के अंदर डिफाइन करते हैं, विच इज एक्चुअली अ परसेंटाइल स्कोर, दूसरा एफर्ट कि हमारे पास ऑफिस एफर्ट कितनी लग रही है, और तीसरा हम ये देखते हैं कि उन एक्टिविटीज को कंट्रोल करने के लिए हमें कितना कितनी ओवरऑल वेरिएबल की वैल्यू चाहिए. तो हम उसी चीज को देखते हुए करते हैं कि अगर मुझे कोई ऐसा प्रोसेस है जिसमें रिकरेंटली इशूज आ रहे हैं, मेरा मॉडल जो सेलेक्ट कर रखा है उसको देखते हुए अगर मेरे पास रिकरेंट इशू आ रहा है तो मैं कंट्रोल ऑफिस की एफर्ट को इंक्रीज कर दूंगा. ओवरऑल प्रोजेक्ट मैनेजमेंट जो मेरे पास होगी वो एफर्ट जिसमें टोटल ड्यूरेशन भी आपका आ रहा होगा, एफर्ट आ रही होगी, आपका काम आ रहा होगा, मैन आवर्स आ रहे होंगे, वो मैंने 30% रखा है. मैनेजमेंट की एफर्ट को मैंने इंक्रीज करके रखा है. आपके पास डेफिनेटली अगर आप चाहें तो मैनेजमेंट की एफर्ट को कम कर सकते हैं कि आपका चूंकि एक स्ट्रक्चर्ड पेपर है, आप किसी एजाइल पे काम नहीं कर रहे. अगर आप एजाइल पे काम करेंगे तो आपकी ऑफिस एफर्ट इंक्रीज हो जाएगी और जो मैनेजमेंट एफर्ट है वो डिक्रीज हो जाएगी. सो यू कैन ब्रिंग दिस थिंग इनटू एन अकाउंट. और इसी तरह से आपको कंट्रोल एफर्ट भी इंक्रीज करनी पड़ेगी एजाइल के ऊपर, इसलिए कि यू नीड टू सी कि मेरे पास हर प्लान जो है वो जब अपडेट हो रहा है तो उसी तरीके से वो काम करें ऐसा. और जब भी वो इंटीग्रेट होगा एजाइल के साथ तो वो सारी चीजें चूंकि साइमल्टेनियस टीम वर्क के ऊपर काम कर रही होंगी, सो इट विल ब्रिंग एंड अंडरस्टैंडिंग कि जी हमें बार बार चीजों को कंट्रोल रखना पड़ेगा कि वो ऑन टाइम खत्म हो, ऑन टाइम शुरू हो, उनकी रिसोर्सेज ऑन टाइम मीट कर रही हो. सो दिस विल गिव यू एन आइडिया अबाउट. आई होप सो दिस मस्ट बी क्लियर नाउ. ठीक है जनाब, अब वी विल गो इनटू फर्दर डिटेल related to this thing which is likely be happen ke
Yes, जी, I am back. Actually, I am setting something that needs to be propagated on time. So that's why. I hope so for your clear understanding. आप लोग जरा व्हाट्सएप का ग्रुप देख लीजिएगा, देन यू विल कम टू नो कि हाउ डिफिकल्ट इट इज. ओके, सो मूविंग टुवर्ड्स द नेक्स्ट थिंग, नेक्स्ट बिग थिंग इज, यस, हमने वीक्स कैलकुलेट कर लिए. नाउ वी आर लुकिंग टुवर्ड्स द एस्टिमेटेड आवर फॉर द बिजनेस रिक्वायरमेंट. अब ये हमारे पास एस्टिमेटेड आवर्स उसी तरह से आ रहे हैं जो हमारे पास वहां से आ रहे थे. अब कोड टेस्टिंग यूनिट के डिटेल डिजाइन के ये आपको पता चलेंगे कहां से, इंटरमीडिएट कोकोमो से. मैं इसको रफली फिल करूंगा ताकि आप, मैं इसको डिटेल में फिल इसलिए नहीं करूंगा बिकॉज बिकॉज वी वॉन्ट कि आप इसको खुद कैलकुलेट करके लेकर आए. तो अब मैं एस्टिमेटेड वैल्यू यहाँ एड करता चला जाऊंगा जो मैं एस्टिमेट कर रहा हूँ, और एक्चुअल आवर्स वो आ रहे होंगे जो आपके पास फाइनल वैल्यूज आ रही हैं. अगर आपके पास कोई फाइनल वैल्यूज आ रही हैं तो वो यहाँ आप ऐड करेंगे इस वाले कॉलम के अंदर, और वो बाय वैल्यू कैलकुलेशन मैं आपको एक एस्टिमेटेड वैल्यू बना के दे दूंगा, एंड देन यू विल कम अप कि जी आपके पास एस्टिमेटेड वैल्यूज क्या आ रही है. तो मैं एस्टिमेटेड रिक्वायरमेंट आवर्स को कैलकुलेट करके कहता हूँ, लेट सपोज मुझे बिजनेस रिक्वायरमेंट गैदरिंग, बिजनेस रिक्वायरमेंट कलेक्शन के लिए एस्टिमेटेड डीड 12 आवर्स दरकार हैं. मैं 12 घंटे में जो है वो बिजनेस आवर्स इसको रिकॉर्ड करूंगा फॉर सेल. और फंक्शनल स्पेसिफिकेशन कलेक्ट करने के लिए जो मुझे मजीद, ये सब पार्ट्स जो है ना, ये आपको अगर आप इंटरमीडिएट कोकोमो देखेंगे तो आपको उसमें पता चल जाएंगे कि ये जो सब सेक्शन है इंटरमीडिएट कोकोमो में कहाँ कहाँ डिफाइन हुए हैं और उनका वेटेज कैसे निकल कर आता है. So first you need to look towards intermediate Kokomo. इसलिए मैं मुस्तकिल इस बात पे फोकस आपको कह रहा था कि आप intermediate Kokomo देख कर आए, और यही आपको Somerville की किताब में भी मिलेगा कि based upon आपकी design क्या है, आपने कौन सा model select किया है, उसी की base पे आप business requirement, functional specification, detailed design, code and testing unit और system testing unit के hours calculate कर सकें. करेंगे आप क्या, effort calculate करेंगे, और effort के बाद जब आप d calculate करेंगे तो आपके पास hours आ जाएंगे, ड्यूरेशन कितना आपको लग रहा है. सो फॉर सेक मैं अगेन मैं इसको बड़ा सिंप्लीफाई करता हूँ, मैं इसको 10 कर देता हूँ. सो मैंने ये देखा कि जी मुझे 10 आवर्स लग रहे हैं किस चीज के लिए, एस्टिमेटेड आवर्स हैं मेरे बिजनेस रिक्वायरमेंट के लिए. इसी तरह ट्वाइस द टाइम ऑफ बिजनेस रिक्वायरमेंट, मैंने कहा 1.5 टाइम ज्यादा मुझे टाइम लगेगा, यानी कि एक्चुअली 15 वैल्यू मेरे पास लगेगी किस चीज की, कि मैंने स्पेसिफिकेशन में 15 आवर्स लगाया. इसी तरह मेरे पास डिटेल डिजाइन जो मुझे पढ़ रहा है, जो मैं डिटेल डिजाइन को देख रहा हूँ, तो डिटेल डिजाइन इट टेकिंग मी ऑलमोस्ट 15 डेज. 15 डेज मल्टीप्लाई बाय द 8 आवर्स. सो इफ आई डू अ कैलकुलेशन ओवर हियर, सो इट सिंपली सेज 15 मल्टीप्लाई बाय 8, सो इट टेक्स अबाउट 120. इनको भी सिंपलीफाई कर लेते हैं, हम इनको वन डे और टू डे के हिसाब से कर लेते हैं ताकि हमें ये पता चल जाए कि कितने परसेंट पे आ रहा है. उसके बाद इसको भी हम देख लेते हैं, तो हमें इसमें 3 दिन लग रहे हैं तो 24 हो गया. मैं ये चेंज करता चला जा रहा हूँ ताकि क्लियर होता चला जाए. आपको बार बार चेंज इसलिए करता ताकि आपकी प्रैक्टिस हो एक तरह से. अच्छा, डिटेल डिजाइन में 120 है तो मैंने 120 ऐड कर लिया, विच इज एक्चुअली 15 डेज. सो 15 दिन लग रहे हैं मुझे डिटेल डिजाइन बनाने के अंदर. In code and unit testing, which is actually design ke baad ka time hai, so mujhe isme 10 days lag rahe hain, which is actually the value must be 80 days, 80 hours, theek hai, 8 din rozana ke hisab se agar main calculate kar raha hu. So testing ke andar mujhe half of the time lagta hai for my project, jo ki maine jis tarah ka maine choose kar rakha hai, maine uski estimation khud kar raha hu, to main ye bata sakta hu ki half of the time agar mujhe lag raha hai, so mere paas
इसकी वैल्यू क्या आ रही है, इसकी वैल्यू 40 आ रही है मेरे पास, सो आई विल पुट 4 है ना 0 विद इट. देन आफ्टर ब्रिंगिंग इट वी विल कम टू नो यूजर टेस्टिंग अगेन 10 मुझे बल्कि नहीं 45 डेज 8 5 40 ओके यस 10 डेज एंड अगेन यूजर टेस्टिंग के लिए भी मुझे 5 डेज लग रहे हैं आई हैव एडेड विद 40 अगेन 5 डेज. प्रोजेक्ट मैनेजर मैनेजर कितना टाइम ले रहा है ओवरऑल उस पूरे फेजेस के ड्यूरेशन का सो इट टेक्स अगेन 5 डेज और मैं इसको कम कर मैं कर भी सकता हूँ कि ओवरऑल कितना टाइम लग रहा है मगर ये डिपेंड करेगा ये जो तीन वेरिएबल आपके पास अब मजीद आपको नजर आएंगे ये नजर आएगा कि कितना ड्यूरेशन का आपके पास ये आ रहा है. सो मैनेजमेंट ऑफिस कितना ले रहा है मैनेजर कितना टाइम ले रहा है और इसको सो मैं इसको अगेन 10 डेज से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ दैट विल ब्रिंग यू एन वैल्यू ऑफ 80. प्रोजेक्ट कंट्रोल ऑफिस इज हाफ ऑफ द मैनेजमेंट एफर्ट सो इट विल टेक अगेन 40. And control after that overall management office will take for say I estimated ke 2-3 din usko management mein bhi lagenge so main 4 din roughly leta hu to that's actually some value near about 32. tab ye dekhenge jab hum ye fill kar lenge so kya iske niche jo hamare paas figures aa rahi hain unme koi fark pada unme koi hame difference mila to hame difference ye mila ki jo computed work efforts hai वो आपके पास काउंट हो रही है कि वो कितनी आ रही है वो आप यहाँ पे शो हो रही है वन बाय वन. अब कंप्यूटर वर्क एफर्ट्स आपके पास यहाँ पर भी आ रही है ठीक है और ये शो आहिस्ता आहिस्ता फिल होना शुरू हो गया. क्लियर सो फार. अब एक्चुअल आवर्स अगर मैंने देखा कि मेरे पास एक्चुअल आवर्स कितने आ रहे हैं मैंने उसकी एक कैलकुलेशन करने की कोशिश की कि एक्चुअल आवर्स कितने आ रहे हैं. सो ये तो सारे के सारे यहीं पर ही रहेंगे मगर जो मेरे टोटल आवर्स आ रहे होंगे जो भी टोटल मेरे आवर्स बन रहे हैं फॉर सेक मैं इसके ऊपर एक फार्मूला इंप्लीमेंट करूंगा विच इज इक्वल्स टू सम ब्रैकेट ओपन कहां से कहां तक का सम लूंगा मैं किसका From G5 to कहां से कहां तक और जो मेरे पास G10 divided by okay no it must be divided by 100 100 and multiply by multiplication time multiply by project management effort so management effort should be considered into 30% so it must multiply with the 0.30 let's make an end so it's a 0.96 why kitna kam aaya okay ye sheet blackboard par kab upload karenge chale aap log kitna israr kar rahe hain to main abhi kar deta hu ek minute rukiye
वसीम जावेद, ये आपने क्या लिखा है, BR-UAT/100, ये क्या चीज मेंशन की है आपने? बेटा फिर आप आके पढ़ा दें यहां पर, मुझे तो मेरा ख्याल है जरूरत नहीं है फिर पढ़ाने की ना। आप एक नई चीज सर पूछ रहे हैं, आप रिकॉर्डिंग सुन लीजिएगा, मेरा ख्याल है ज्यादा बेहतर है। मैं आपकी चैट बंद कर दूंगा तो फिर आप लोगों को सारे सवाल याद आएंगे। ओके वी आर रिज्यूम बैक, और हम दोबारा देख रहे हैं कि हमने क्या चीज की थी। अब हमें यहाँ कुछ थोड़ा सा एरर नजर आया, और ये एक्चुअली फील्ड हमने गलत जगह ले ली थी, इसलिए हमें थोड़ा सा एक इशू आ रहा था, और हम उस इशू को किसी ना किसी तरीके से रिजॉल्व करने की कोशिश करते हैं। लेट मी फाइंड अ गुड थिंग फॉर यू। Which will bring Excel कहाँ गया हमारा? Okay, Excel ये रहा। ये यहाँ पर नहीं आएगा, ये हमने यहाँ क्यों मारा है? ये actually it should come over here, project management office, it must be overall value sum G5 to G10, ठीक डिवाइडेड बाय बी G10। should be z equals to at divided by sum G5 G13 when मल्टीप्लाई बाय 5। ओके वी विल लुक दिस दिस इशू लेटर, हम इसको देखेंगे कि हम ये एक्चुअल आवर्स वाला जो मसला आ रहा है ना, ये क्यों आ रहा है एक्चुअल आवर्स वाला मसला। ये मसला नहीं आना चाहिए था, तो मैंने एक शीट के अंदर सॉल्व कर लिया था ये प्रॉब्लम कि ये किस तरीके से आ रहा था, क्योंकि एक्चुअल आवर्स अगर आप देख रहे होते हैं तो जो टोटल आवर्स आपके पास आ रहे होते हैं एस्टिमेटर, उसका 30% होता है। मैं इसका फॉर्मूला फिर दोबारा से अगेन ट्राई करता हूँ, विच इज एपी डिवाइडेड बाय
it should not be 16 hours. So मैं इसको आपको क्लियर करके बताऊंगा कि इसको एक्चुअल आवर्स आपको कैसे लगेंगे. ये मैं आई विल गिव अ डेफिनेशन अबाउट इट. वजह क्या है ये चीज क्यों क्लियर नहीं हो रही, इसलिए कि अगर हम 80 आवर्स ले रहे हैं तो हमें सिंपल ये निकालना है कि जो हमारा ओवरऑल 100% ये था, इसका 30% कितना होगा, यानी हमारा टोटल का जो 30% था वो कितना आएगा. टोटल सम एक और ट्राई करके देखते हैं. G5 टू G13 डिवाइडेड बाय 100 एंड मल्टीप्लाई बाय अब ये जो फिगर्स हमारे पास 141.60 या 142 हमारे पास एक राउंड फिगर आ रही है इसकी, ठीक है. इसके बाद अगर हम इसी तरह इसको भी देखते हैं और इसको भी देखते हैं तो हमारे पास तीनों वैल्यूज आ जाएंगी और तीनों वैल्यूज शो कराएंगी कि हमारे पास कितना डोमेन आ रहा है. इसकी वैल्यू को एक दफा वेरीफाई कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ एक छोटा सा इशू आता है कि अगर आप ये देखेंगे ना इसकी फॉर्मेट सेल में जाएंगे तो ये G5 कर देता है इसको, which is actually wrong, which G6 कर देता है. तो ये G6 नहीं है बल्कि G5 है और G13 है. इसी तरह ये भी उसी से दे रहा है आपको. अच्छा ये जी डिवाइड बाय ये 30 नहीं आएगा क्योंकि ये कंट्रोल ऑफिस का है, तो ये 20% है, तो ये पुट ओवर हो गया 20, ठीक है. इसी तरह ये 50% है हमारे पास, so it must be multiplied with the value 50 or G13 T5. तो इसको बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा है. जो हमारे पास एक्चुअल आवर्स हमने दिए हुए थे, तो हमने प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के अंदर हमने 50% दिए हुए, जो हमारी ऑफिस एफर्ट थी वो 236 एक्चुअल आवर्स आ रहा है. तो इसमें कुछ डिफरेंस आएगा आपके पास, डेफिनेटली आएगा. तो मैं अगर इसको अगर किसी भी तरह एस्टिमेट करने की कोशिश करता हूँ तो इसका मकसद है मेरी एस्टिमेशन काफ़ी गलत थी, वो इस हिसाब से नहीं थी जो हिसाब से बेसिकली मैंने मुझे रखनी चाहिए थी. सो मैं अपनी एस्टिमेशन को ठीक भी कर सकता हूँ और देख सकता हूँ कि परपेचुअली मैं कहाँ मिस्टेक कर रहा हूँ, कहाँ गलती हो रही है मुझसे. सो मैं इसको एक आउटकम के तौर पर बेहतर बना सकता हूँ. 50% होगा, जाहिर सी बात है हमारे पास काम ज़्यादा होगा, तो हमें इस बात का अंदाजा होगा कि 236 आवर्स एक्चुअली लग रहे हैं, जो मैनेजमेंट ऑफिस के वैल्यूज कम लगाई हुई थी. मुझे यही देखना चाहिए था, यहाँ मैंने यही मिस्टेक की है कि मैंने यहाँ पर ये कैलकुलेट ही नहीं किया कि मेरे पास आवर्स कितने आ रहे हैं. इनकी जो एक्चुअल वैल्यूज आपके पास आएंगी वो वैल्यू आपके पास कोकोमो मॉडल से आ रही होंगी, सो यू कैन बेटर गेट बैक टू द कोकोमो मॉडल विद इट. एम आई ऑडिबल सबके लिए? आवाज आ रही है? कोई इशू इशू तो नहीं है? सही. सो मेरी तमाम वैल्यूज आपके पास ऊपर मैंने छोड़ दी हैं, ये आप खुद कैलकुलेट करेंगे कि आपके पास बिजनेस रिक्वायरमेंट की कितनी वैल्यूज आ रही हैं. सिमिलरली आपको उसमें कितना टाइम लग रहा है, फंक्शनल स्पेसिफिकेशन में कोई डिटेल डिजाइन में कितना, इसके वेरिएबल्स वहाँ डिफाइन हुए हैं इंटरमीडिएट कोकोमो में. चूंकि ये बेसिक कोकोमो का सवाल ही नहीं है अब तो, चूंकि इतनी डिटेल में चली गई तो ये बेसिक का कहीं से भी आ भी नहीं सकता शायद. So, हारिस अहमद अब्बासी क्या कहना चाह रहे हैं जी? हारिस कुछ कहना चाह रहे हैं?
मैं आपकी बात सुनता हूँ अभी ना, इसको आगे लेके चलते हैं पहले, सबसे पहले इसको आगे लेके चलते हैं, उसके बाद हम सारे सवालों के जवाब देंगे आपके। सो हमारी जितनी, अब हमारे पास जितनी एफर्ट आ रही थी, लेट सपोज मेरी जितनी भी आवर्स मैंने कैलकुलेट किए थे वो मैं कैलकुलेट काउंट कर सकता हूँ। अगर मैं बिजनेस में अपनी फेस वाइज एक्सेप्टेंस को भी देखने की कोशिश करूँ तो मैं यहाँ इसको भी मैंशन कर सकता हूँ कि इसका टोटल का कितना आ रहा था। तो मैं यहाँ मैंशन कर सकता हूँ कि अगर ये उसकी कितने परसेंट आ रहा है, तो मैं इसकी परसेंटाइल स्कोर भी कैलकुलेट कर सकता हूँ निकालने की हद तक, कि मेरे पास जो तो एस्टिमेटेड आवर्स आ रहे थे वो कितने आ रहे हैं इसके अंदर। ठीक है, वो कैसे कैलकुलेट करूँ? स्टैंडर्ड वर्किंग एफर्ट, लेट सपोज मेरे पास यहाँ पर जो बिजनेस रिक्वायरमेंट की एफर्ट आ रही थी वो आ रही थी, कैसे कैलकुलेट करूँ मैं इस पर? मैं फार्मूला भी लगा सकता हूँ अगर मैं लगाना चाहूँ तो, इज इक्वल्स टू मेरे पास वैल्यू ऊपर आ रही है जी जी फाइव के अंदर, जी फाइव में आ रही है। एक सेकंड, मैं एक फार्मूला देखने की कोशिश कर रहा था। अगर मैं इसे जी फाइव के बजाय जी इलेवन, दैट्स बेटर, दैट्स मच बेटर, दैट्स मच बेटर। अब मैंने एक छोटी सी यहाँ पे मिस्टेक की कि यहाँ मैंने जी फाइव को कैलकुलेट कर रखा है, जिसको मुझे जी इलेवन करना है, मुझे इसकी वैल्यू डालनी थी खाली ना, तो मैंने थोड़ी सी यहाँ पर गलती की है। देखिए मैं आपके साथ रन टाइम पे कर रहा हूँ ना चीजें, तो मैं भी कोई रोज नहीं बनाता, तो इसलिए डेफिनेटली कहीं ना कहीं कुछ चीजें हो जाती हैं चेंज। अब यहाँ पर बेसिक रिक्वायरमेंट अगर हमारे पास आ रही है यहाँ पर, तो मैं इस बेसिक रिक्वायरमेंट को यहाँ पे कैलकुलेट कर सकता हूँ वो उठाने के लिए, कि मेरे पास स्टैंडर्ड वर्क एफर्ट कितनी आ रही है। अगर मेरे पास स्टैंडर्ड वर्क एफर्ट निकालने का जो फार्मूला आता है वो कैसे देखते हैं, वो मैं सिंपली देखने का एक आसान सा तरीका है। स्टैंडर्ड वर्क एफर्ट निकालने के लिए मैं यहाँ इस वाले उसमें निकाल लेता हूँ, एंड दैट इज सम ऑफ जी फाइव टू जी। जी जो है मेरे पास कॉलम को रिप्रेजेंट कर रहा है और नंबर जो है वो रो को रिप्रेजेंट करेगा, तो जी टेन। ठीक है, ये मेरे पास आ गया ओवरऑल सम, और ये था 320। सो मैं क्या करूँगा, जी फाइव डिवाइडेड बाय, तो मुझे पता चल गया कितना है, और इसको मल्टीप्लाई कर दूंगा, परसेंटाइल स्कोर है तो मैं इसको मल्टीप्लाई कर दूंगा से 100 से, मेरे पास 5% शेयर आ रहा है इसका। यहाँ पे लिखने की कोशिश करता हूँ जी फाइव डिवाइडेड बाय जी सम ऑफ जी फाइव। मैं ये बेसिकली कोशिश ये कर रहा हूँ कि 16 से लेकर और यूजर एक्सेप्टेंस तक जो मेरा टाइम है ना, उसको एक्चुअल आवर्स निकाल लूँ। मैंने इसको 200 में स्लाइस कर दिया है, तो अगर मैं निकाल और उसके बाद मैं देखता हूँ जी फाइव और फिर जी टेन ठीक है, यहाँ ही आपके पास एक कैलकुलेशन आ गई ऑल द वे थ्री की मारी। इसने क्या कहा, जी फाइव से जी 13 तक ले, जी इसने टोटल ड्यूरेशन को कैलकुलेट कर लिया। यहाँ क्या एरर दे रही है? ठीक है, ये मेरा एक्चुअल आवर्स थ्री नहीं, एक्चुअल आवर्स थ्री नहीं आएंगे, एक्चुअल आवर्स फाइव ही आएंगे, सॉरी मच बेटर विद फाइव। सो मैं यहाँ इस तरह कैलकुलेट करूंगा किस चीज को, मेरे पास एक्चुअल आवर्स नहीं नहीं कैलकुलेट कर रहा, बल्कि मैं ये कैलकुलेट कर रहा हूँ कि मेरे पास एफर्ट कितनी आ रही है।
सो मैं यहाँ पर ऐड करूंगा कि मेरे पास मजीद नीचे डिटेल आ रही है, इसे मेंशन कर दूंगा कि मेरे पास जो बिजनेस रिक्वायरमेंट की जो मैंने कैलकुलेट की है वो 5% आ रही है। तो मैं मेंशन कर सकता हूँ कि मेरे पास ये 5% आएगी, ठीक है। कंप्लीटेड टास्क इन वीक्स, मैं यहाँ वीक एंटर करूंगा कि फेस टीम साइज में एंटर करूंगा कि मेरे पास इसके लिए 10 लोग होंगे जो ये काम कर रहे होंगे। कंप्लीटेड वीक्स इन जीरो, जीरो वीक्स आ रहा होगा। अगर मैं इसके लिए 3 लोग रख दूँ तो भी वेरिएबल डिफरेंट आएगी। अच्छा, कंप्यूटर डिफरेंट वीक्स इज इक्वल टू प्लस एल 16 डिवाइडेड बाय 5। सो 5 दिन में काम करता हूँ इसकी जो स्टार्टिंग डेट है और एंडिंग डेट के ऊपर। सो अगर इसी तरह मैंने यहाँ इस फेस के लिए भी टीम रखी, लेट्स सपोज एस्टिमेटेड कॉस्ट में यहाँ पर रिसोर्स की मेंशन कर रहा हूँ, मैं मेंशन करके आपको दिखाता हूँ। एस्टिमेटेड साइज में अगर यहाँ रख रहा हूँ साइज 3, टीम साइज होगा तो इसको 0 वीक्स में कंप्लीट करेगा। 0 वीक का मतलब होगा कि ये कोई डेज दिखा रहा है, इट्स नंबर ऑफ डेज इतने लगेंगे। सो 5% टास्क बेसिकली बहुत छोटा टास्क है, तो बिजनेस रिक्वायरमेंट मेरे पास एक 0 वीक्स के अंदर आएगा। अब 0 वीक्स का मसला ये आ रहा है कि ये वैल्यू मैंने बहुत छोटी रखी है, ये 2 वीक 2 डेज की वैल्यू रखी हुई थी। अगर मैं इसको 10 2 डेज की वैल्यू रखी हुई थी ना, सो मैं इसको अगर थोड़ा सा इंक्रीज करता हूँ, व्हिच इज ऑलमोस्ट, अगर मैं इसको लेके चला जाता हूँ 40 के ऊपर, ठीक है, चेंज इट इनटू 40। सो मैं यहाँ देखूंगा कि मेरे पास अभी भी नहीं आ रहा 40, 48। सो मेरे पास ये ड्यूरेशन कंप्यूटर वर्क एफर्ट आवर्स 48 आए, और एस्टिमेटेड कॉस्ट है वो मुझे पता चलेगी कहाँ से, जो मेरी एवरेज कंप्यूटेड कॉस्ट आ रही होगी। सो कॉस्टिंग के लिए मैंने एक अलग ही प्रॉपर एक वो दिया हुआ है, मैं कॉस्टिंग आपको यहीं बताता हूँ साथ साथ कि हम कैसे इसके अंदर कॉस्टिंग ऐड करेंगे। सिस्टम थोड़ा प्रॉब्लम कर रहा है, एनोइंग, वेरी एनोइंग कंडीशन। सो मैं अगर एवरेज कंप्यूटेड कॉस्ट देख रहा हूँ, मैंने यहाँ एस्टिमेटेड कॉस्ट की वैल्यू भी दे रखी है विच इज Z16 प्लस E16 बिल्ड एफर्ट। टीम साइज अगर मैं और 10 इंक्रीज करता हूँ तो लेट्स सी इस पे क्या चेंज आ रहा है। इसकी कंप्लीशन डेट के ऊपर बेसिकली चेंज आ रहा है कि मैं अगर टीम साइज उसी हिसाब से करूंगा तो टाइम ड्यूरेशन इंक्रीज हो जाएगा। मैं अगर इसको वन डे में कंप्लीट करता हूँ, सो आप देख रहे हैं मेरे पास कंप्लीट टास्क डेट ड्यूरेशन चेंज होता चला जा रहा है। सो मैं टीम साइज लेट सपोज एक आइडियल 5 रख रहा हूँ या 3 रख रहा हूँ, आपके पास ये आ गया Perpetually we are looking into it. इसको इंक्रीज करता हूँ और फिर देखता हूँ। ठीक है, ये हमारे पास आ गया 348। आगे आगे देखते चलते हैं ताकि हमें जरा थोड़ी सी कुछ चीजों की क्लियरिटी आ जाए। इसी तरह मेरी फंक्शनल रिक्वायरमेंट आएगी, मैं उसको भी यहीं पर ही बयान कर सकता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे 14 निकाली थी अपनी वैल्यूज, और मैं इसको मजीद आगे लेके चलता हूँ। इसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम ये है कि अगर मैं जैसे जैसे एक्सीड करूंगा ना, ये एकदम अजीब और गरीब किस्म का रेस्पॉन्स देना शुरू कर देगा। देखे ना, ये एक अलग ही अंदाज से बिहेव करेगा, ये G15 तक ले जाएगा इसको।
इसको ड्रैग करके नीचे लेकर आता हूँ, ये हर एक पे रहेगा कि आप टोटल कैलकुलेट कर लें। अच्छा भाई मैं टोटल कैलकुलेट कर लेता हूँ, चलो कोई मसला नहीं, मुझे कोई कबाहत नहीं है। मैंने अपनी फंक्शनल एक्टिविटीज के साथ तमाम एक्टिविटीज को कैटर कर लिया। वजह क्या है, वन ऑफ द मेन रीजन मैं इसको अपडेट क्यों कर रहा हूँ, मैं आपको उसका रीजन भी बता दूं कि मैंने इसको अपडेट क्यों किया। इसको अपडेट करने की वजह ये कि ये मुझे एक पैरामीटर जो है ना, ये बड़ा कंबाइंड किस्म का पैरामीटर देगा। देख रहा था कि D13, D14, देखिए कहाँ इसकी मिस्टेक आ रही है। ऊपर अगर आप फार्मूले में देखेंगे ना गौर से तो आपको नजर आएगा यहाँ पर कि G5, G13, 13, 13, 14, यहाँ ही इसने एक मिस्टेक की है। 13 के बाद इसने 14 को भी वेरिएबल लिया है। सो इनको भी देख लें एक दफा कि यहाँ किन की गलती आ रही है। G13, 5, 13, 5, 13, 5, 13, नहीं जी 5, 14 हो गया। ये 14 कहाँ से आया इसमें? यहाँ G10 है या G10 होना चाहिए, G5 होना चाहिए। सो ये भी 8 हो गया आपके पास। ठीक, अब मुझे पता चल गया कि मेरे पास वैल्यूज कैसे आ रही हैं। यहाँ मैंने फार्मूला लगाया था 5% का, ठीक है। अब इसमें 5% को मैं नीचे, जो मैंने 5% का फार्मूला लगाया था तो वो मैं अपने टास्क को इंक्रीज करता हूँ, मुझे एक्चुअली 10% टास्क। तो उसी हिसाब से फिर मैंने अगली वैल्यू जो यहाँ ले रखी है मैं उसी हिसाब से अपडेट करता चला जाऊँगा। 5% टास्क, देन डिटेल डिजाइन मेरा 24% टास्क है, then implementation encoding is 16% task, then unit testing and system testing is 8% task, and user acceptance is again 8% task. मैं percentile score आ गया, and but अभी भी issue ही आ रहा है कि 71% दे रहा है। अब आपने खुद देख लिया कि 71% दे रहा है तो remaining आपके पास कहाँ जा रहा है? ये जो चीज आपको बताने वाली थी ना, ये आपके पास अगर मैं इसी को अपडेट करता हूँ, बताने का मकसद ये था कि मैंने इसको चूंकि 100% यहाँ लेना है, ये मैं इंडिकेट करता हूँ, ये मेरे पास शो करा रहा है मेरे पास 100% ऊंचाई। इट डज मीन कि ये जो यही रिक्वायरमेंट है ना, सिर्फ ये यही कैटेगोरिकली तौर पे आपको कैटर करनी थी। यहाँ आपने अगर फार्मूले में इधर जाके आप देखेंगे तो आपको फार्मूले में नजर आएगा कि हमने कहाँ तक की रेंज ली है। हमने जो रेंज ली है वो कम्प्लीटली यहाँ तक की ले ली है, जिसकी वजह से ये इशू आएगा। हमें इशू हमें आई इसलिए रहा है क्योंकि हमने यहाँ तक ही कंप्यूट कर रखी। अगर हम इसे थोड़ा सा ऊपर कर दें एंड देन वी प्रेस एंटर, सो वी फाइंड अ वे। तो अगर मैं इसको थोड़ा सा कंप्यूट करूँ अगेन और वापस, तो हमें इनकी जो वैल्यूज मिलेंगी वो हमें वहीं तक मिलेंगी जहाँ तक एक्चुअली हमें चाहिए थी। ठीक है, क्लियर? ये चीज आई होप सो, मेरा ख्याल है हर बच्चे को समझ में आ जाएगी यहाँ पर कि हम यहाँ 13 नहीं लेंगे बल्कि वेरिएबल 10 लेंगे ताकि जो हमारे पास आउटकम आएगा वो 100% आएगा। अभी मैं आपको करके भी दिखा देता हूँ कि वो कैसे एरर इसमें शो हो रहा है ना। आप इसकी परेशानी की फिक्र नहीं करें, आप इसको छोड़ दें कि इसमें एरर आ रहा है, इसके कोई फर्क नहीं पड़ता, मगर वो जो ओवरऑल है वो आपको 100% मिलेगा। तो अगर मैं इसी को अगेन अपडेट कर रहा हूँ यहाँ पर विद अ न्यू टेबल, इज एक्चुअली 14, 7, 34, 23, 11, and 11, 100%. So similarly, we will update with this. मैं जो दूसरी क्लास को करवा रहा हूँ उनको भी साथ साथ बताता चलता हूँ।
ठीक है, आप यहाँ चाहें तो भले सम सम का फॉर्मूला एट द एंड पे लगा दें ताकि आपको याद रहे कि जी 100% हो रहा है या नहीं हो रहा, सम ऑफ आई आई टू आई टेन आपको मिल जाएगा 100, यहाँ पर आप जाके चेक कर सकते हैं। अच्छा इन्हीं वैल्यूज को मैं नीचे ऐड करता हूँ ताकि अब ये 71% आ रही थी लीक होने की वजह से, मैं इसको जब अपडेट करूंगा तो देन यू विल कम टू नो कि किस तरह से कंप्लीट हो जाती है। रिपीटेड अगर मेरी वॉइस आ रही हो तो परेशान नहीं हुईगा, इसलिए कि मैं दो क्लासों को एक साथ वैल्यूज दे रहा हूँ, पुटअप कर रहा हूँ, तो आप तो वही वैल्यू है जो करस्पॉन्डिंग हमने यहाँ से निकाली थी। अगर आप यहाँ देख लें हमने करस्पॉन्डिंग वैल्यू निकाली थी, इसका फार्मूला हमने क्या रखा है कि हमने, मैं आपको दोबारा फार्मूला समझा देता हूँ कि फार्मूला रखने के लिए हमने क्या किया है। सिंपली हमने इन सबको सम किया है, ठीक है, और इस वैल्यू को डिवाइड किया है इस टोटल के सम से और उसको मल्टीप्लाई कर दिया है किससे, 100 से, तो हम उसका परसेंटाइल स्कोर मिल गया, इसका परसेंटाइल स्कोर जो हमने परसेंटाइल स्कोर यहाँ पे मेंशन कर दिया। अब क्योंकि हमारा ऊपर हमने 30% परसेंटाइल स्कोर दिया हुआ था तो हमारे पास यहाँ भी आ रहा है। इसी तरह हमने यहाँ फेजेस में कुछ नहीं रखा हुआ, फंक्शनल स्पेसिफिकेशन हमारे पास 7% है। वी एडिट टू पीपल इन द फंक्शनल स्पेसिफिकेशन डिटेल डिजाइन, इट्स अ मेजर मेजर थिंग, वी एडिट 10 पीपल ओवर हियर। Then unit testing is also major thing. We added 10 people. Testing, then system testing is likely less. So we acceptance and acceptance. We added 3 people, or we can say 5 people in it. We will come to know with some other details. मैं इनको fill करता चला जाता हूँ ताकि आप लोगों को समझ में आता रहे। We added 2, then 10. हमारे पास इस तरह कंप्यूटेड वर्कफोर्स आवर्स आ गए, अब हमें कंप्यूटेड वर्कफोर्स एफर्ट आवर्स मिल गए। ये कंप्यूटेड वर्कफोर्स एफर्ट आवर्स जो है ना वो आपके किसी हद तक ये हैं जो यहाँ पर दिए हुए थे, अगर आप देखें तो ये कंप्यूटेड वर्कफोर्स आवर बिल्कुल यही है यहाँ दे रखे थे। फिर इसकी कंप्यूटेड टास्क ड्यूरेशन इन वीक्स, टास्क ड्यूरेशन इन वीक्स हमारे पास जो आ रहा था ना वो आ रहा था द वैल्यू शुड बी एडेड विथ प्लस 16 डिवाइड बाय 5। सो अगर मैं इसकी वैल्यू मैनुअली पुट करता हूँ, लेट्स सपोज मैंने $5 की वैल्यू डाली, सो मेरे पास कंप्यूटर डेट ऑफ कंप्लीशन ऐड हो रही है हमारे पास, तो हमारे पास अगर हम इसको मजीद डिटेल के अंदर जाके देखेंगे यहाँ पर, तो हमारे पास एफर्ट इन डेज भी आ गए जो कि हमने कैलकुलेट कर रखे हैं, और हमारे पास ड्यूरेशन इन डेज भी आ गया, क्यों तो वो भी हमें नजर आ रहे हैं। ओवरऑल जो हमने लिए थे 48 आवर्स जो कि एक्चुअली 8 डेज के हिसाब से थे, तो दैट 6 थे, तो वो हमने यहाँ पर देखा था तो हमें 6 डेज में पता चल रहा था। और हम जब ओवरऑल इसकी टीम साइज और इसके टोटल बेनिफिट को देख रहे हैं तो हमारे पास ये वैल्यू है। अब हम मजीद जिन चीजों को गौर से देखेंगे वो ये, आप ये देखिएगा ये वैल्यू भी आपके पास फिल होकर आ रही है, और डॉलर और कॉस्ट रिसोर्सेज की अगर हम एक वो देख लें कि हम कॉस्ट रिसोर्सेज को कैसे कैलकुलेट कर रहे हैं, तो कॉस्ट रिसोर्सेज इस तरह से कैलकुलेट हो रही होती कि हमारे पास नीचे वैल्यू कॉस्ट रिसोर्सेज से मीटअप हो रही है। अगर हम यहाँ डॉलर यहाँ पे वैल्यू रख रहे हैं ना तो वो वैल्यू यहाँ पर आएगी नीचे, मैं इसकी नीचे की वैल्यू आपके सामने ऐड करता हूँ, अभी एक मिनट ठहरिएगा, जिसकी कॉस्टिंग वैल्यूज है ना इनको मैं ऐड करता हूँ। जैसे मैं इनकी कॉस्टिंग वैल्यूज ऐड करूंगा ना तो आपके पास ही ऊपर की वैल्यू ऐड होना शुरू हो जाएंगी। फॉर सेक मैंने बिजनेस रिक्वायरमेंट की टेक्निकल लीड की वैल्यू रखी हुई है 10, जो मेरे पास वैल्यू आ रही है इसकी, मैंने वैल्यू रखी हुई है 10।
इसी तरह मैंने जो फंक्शनल स्पेसिफिकेशन की वैल्यू रखी हुई है कि मैं $5 दूंगा उसको, उसी तरह टेक्निकल स्पेसिफिकेशन लेने के लिए मेरे पास फिर अगेन $5 होगा। कोडिंग एक्सपेंसिव होती है तो मैंने इसको $15 के ऊपर सेट किया है। सिस्टम टेस्टिंग वाले को भी मैं $10 दूंगा एंड यूजर एक्सेप्टेंस वाले को मैं $5 दूंगा। सो मैं एक चार्ट यहाँ पे मेंटेन कर रहा हूँ अगेन, विच इज $5, $10, $5, and $10, and $10, and then $5. ये वैल्यूज आप पूछेंगे मुझसे कि सर ये वैल्यूज कहाँ से हैं? हाँ, ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। जवाब मैं इसको आपको ऐसे दे सकता हूँ, ये वैल्यूज बेसिकली आ कहाँ से नहीं, जो स्टैंडर्ड इंटरनेशनल रेट्स है ना टेक्निकल लीड्स के, आप अगर इंटरनेशनली तौर पे देखना चाहें तो आप खुद भी जाके देख सकते हैं कि हमारे पास पर स्टैंडर्ड डीलिंग कौन कौन सा शख्स किस किस डोमेन में कितने कितने पैसे एक्वायर कर रहा है। तो उसकी वजह से आप क्या कर सकते हैं, डिसाइड कर सकते हैं कि अगर कोई टेक्निकल लीड है तो मैं उसको कितने डॉलर पर टाइम पे दे रहा हूँ, तो मतलब मेरे पर आवर्स के चार्जेस कितने, टेक्निकल लीड के बिजनेस रिक्वायरमेंट के चार्जेस कितने। इसी तरह मैं इनको डिक्रीमेंट करता चला जाऊंगा कि एनालिस्ट अगर मेरे पास आ रहा है तो उसको मैं कितने दे रहा हूँ, लीड डेवलपर को कितने दे रहा हूँ, हर एक एक काम के लिए। तो जिस जिस तरह से जो काम होगा उस हिसाब से मैं उनके डिविजन करता चला जाऊंगा। क्योंकि टेक्निकल लीड है इसलिए मैं थोड़ा इसको हायर एंड के ऊपर रखूंगा ताकि ये एक स्टैंडर्ड वैल्यू मेरे पास आ रही होगी $10 की। तो इसी तरह एनालिस्ट मेरे पास आ रहा होगा, दैट इज एन $8 वैल्यू फॉर ईच एक्टिविटी अगर मैं रखता हूँ। फिर मेरे पास लीड डेवलपर आ रहा है, उसको मैंने $7 के ऊपर रखा हुआ है $1 काम करके। फिर मेरे पास डेवलपर आ रहा है विच इज एक्चुअली मैं इसको $5 दे रहा हूँ, ठीक है, पर आवर के हिसाब से। और बिजनेस क्लाइंट रिसोर्सेज अगर ले रहा हूँ तो मैं उसको $3 के, मैं इसको $3 के हिसाब से काउंट कर रहा हूँ। सो मेरे पास इसकी बजटिंग आ रही है इसी तरह। अगेन इसको रीएडिट करता हूँ। यहाँ तक भी क्लियर है, कोई एम्बिग्यूटी है तो मुझे आप बता सकते हैं कि सर ये एम्बिग्यूटी आ रही है। ये आपको इंटरनेशनल के रेट मिल जाएंगे, मैं तो आपके सामने एक एस्टिमेशन रेट डाल रहा हूँ खाली जस्ट टू लेट यू नो। अगर आप इंटरनेट पे गूगल करेंगे तो आपको रेट मिल जाएंगे कि हमारे पास लीड डेवलपर के, मतलब आप ये देखेंगे कि लीड डेवलपर वर्सेस बिजनेस रिक्वायरमेंट, अगर लीड डेवलपर है तो उसकी बिजनेस रिक्वायरमेंट चार्जेस कितने हैं। सो यू कैन एड द चार्जेस ओवर देयर and then you will come to know with a complete budget. ठीक है जी। So आपके पास जो project management hours आ रहे हैं वो 152 आ रहे हैं, और जो आपके पास resources hours आ रहे हैं वो dollar cost आपके पास आ रही है 1920. So total project आपको count होगा 2072 के अंदर। अब आप ऊपर आएंगे तो आपको यहाँ पर कुछ चीजें मिलेंगी, विच इज मिनिमम एस्टिमेट आपके पास कितना है, आप एस्टिमेट ऐड कर सकते हैं डिटेलिंग के अंदर। और इसी तरह आप कंप्यूटर टास्क वाला जो ये वाला सेक्शन है जिसके अंदर आप एवरेज रिसोर्स ऑवरली कॉस्ट ऐड कर रहे हैं, तो अगर मैं एस्टिमेटेड कॉस्ट ऐड करूं, एस्टिमेटेड कॉस्ट देखता हूं एक मिनट, मैं इसकी एस्टिमेटेड कॉस्ट $100 ऐड कर रहा हूँ, फिर मैं इसकी एस्टिमेटेड कॉस्ट ड्यूरेशन इन द वीक्स में भी कुछ इशू आ रहा है यहाँ पर जो मैं देख रहा हूँ। वजह ये कि अगर मेरे पास ड्यूरेशन इन द वीक्स ये आ रहे हैं आवर्स, तो इट मस्ट बी डिफाइंड के
ड्यूरेशन इन वीक्स, ये 2 वीक्स दिखा रहा है मेरे पास आवर्स को। अच्छा क्यों आवर्स को इतना दिखा रहा है, 48 आवर्स। अगर मेरे पास लेट सपोज ये वैल्यू आती है, बहुत ही मार्जिनल वैल्यूज दिखा रहा है एक्चुअली ना। अगर आप इसको वीक्स में देखना चाहें तो आप इसको इसका फॉर्मेट चेंज करके देखेंगे ना, सेल फॉर्मेट चेंज करेंगे, इसको जनरेट कर दें नंबर, तो आपको नंबर दिखाना शुरू कर देगा कि आपके पास कितना ड्यूरेशन ऑफ द वीक्स आ रहा है। ये जीरो नहीं आ रही वैल्यू, ये एक्चुअली वैल्यू, तो मैं इसको भी चेंज करके आपको दिखा दूं। मेरे पास वैल्यू तो आ रही है मगर ड्यूरेशन ऑफ द वीक्स बहुत लो आ रहा है, तो देयर इज सम इशू इन के हमें ये देखना पड़ेगा कि हमारे पास जो कंप्यूटर एफर्ट आ रही है ड्यूरेशन इन द वीक्स में वो कहां से कम हो रही है। यहाँ पे ड्यूरेशन ऑफ द वीक्स जो आ रहा है ये बहुत कम आ रहा है, के 16 डिवाइड बाय डी 16, के 16 डिवाइड बाय डी 16। अगर हम यहाँ पर अपनी थोड़ी सी बिजनेस रिक्वायरमेंट को इंक्रीज करें तो हम यहाँ एस्टिमेटेड आवर्स इंक्रीज करते हैं। लेट सपोज मैं कहता हूँ कि मुझे बिजनेस रिक्वायरमेंट हैंडल करने के लिए 160 आवर्स चाहिए, और 160 इज हायर एंड, और इसी तरीके से मैं इसको 34 ऐड करने, नहीं यहाँ एवरी वैल्यू ऐड नहीं कर सकता, इसी तरह मैं यहाँ पर भी 160 रख देता हूँ। सो डिजाइन डेवलपमेंट में 320 रख देता हूँ, आवर्स रख रहा हूँ बेसिकली, डेज नहीं आ रही है तो आवर्स आएंगे ना, मैं असल में ये इसको डेज समझ गया था इसलिए मुझे थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है 5 डेज वाला। तो ये टोटल ड्यूरेशन आपको बहुत माइन्यूट हो रहा था ना, इसलिए तो ये 160 आवर्स का मकसद होगा, 8 आवर्स अ डे मींस इट्स अ 20 डेज बिजनेस रिक्वायरमेंट, शायद 20 डेज से भी आपकी ज्यादा होगी। ये आप मेंशन करेंगे कहाँ से देख सकते हैं, या वर्क ब्रेकडाउन स्ट्रक्चर जो है जो आपने प्रोजेक्ट प्लान बनाया हुआ होगा उसमें आपको ट्रेनिंग मिलेंगी कि उसमें आपने किस तरह से डिवाइड कर रखा है। So, मैं अगर यहाँ पे वैल्यूज को चेंज करूंगा तो डेफिनेटली इट विल रिटर्न, मुझे यहाँ पर भी मजीद और हायर एंड के ऊपर लेके जाना पड़ेगा इसको। वही है 320, देन अनदर 320, देन डिटेल डिजाइन 640 डबल। सो 640 अगर मैं इसको अगेन यहाँ देखना भी चाहूँ तो इज इक्वल टू वैल्यू G7 divided by 8, मुझे पता चल जाएगा 80 days, 2 महीने का टाइम लग रहा है, ये ज्यादा है, it is on a higher end। so अगर मैं इसको 520 कर लेता हूँ, 65 days again, 410 करता हूँ, 51, so estimated hour 400 पे देखता हूँ तो मुझे 50 आ रहा है। तो यस 50 डेज मुझे डिजाइन के लिए चाहिए होंगे, अगेन मैं इसी को भी 400 कर देता हूँ, सिस्टम टेस्टिंग के लिए 320 चाहिए, तो अब यूजर एक्सेप्टेंस के लिए भी 320 चाहिए। तो आप ये देखेंगे इसके साथ ये चेंज हो गए सारे वेरिएबल हमारे पास ना, these are variables that are now changed। so मैं इसको 15 करता हूँ, percentile score से 15 करता हूँ, 19 करता हूँ, 19 करता हूँ, change करके देखता हूँ क्या आता है। कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत चेंज आ रही है, 2 19 चार 15, this is 16 60 100% आ गया।
अब आपके पास देखिए कंप्यूटर ट्वीक्स आना शुरू हो गए, ये अब आपके पास वेरिएबल शो होने लगा कि कितने आ रहे हैं, ठीक है। यहाँ से अब आपके पास शो होना शुरू हो गया कि आपके पास जो कॉस्टिंग थी वो आना शुरू हो गया। तो आप इसको अपने फेज के हिसाब से डिफाइन करें तो फिर आपको वो वैल्यू मिलेगी जिसकी बेस के ऊपर आप वो लेके चलते हैं। तो मजीद बड़ा आप इसको देख सकते हैं, मैं आपको जैसे ये बताता चला जा रहा हूँ कि अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो आपको फिर पता चलेगा कि जी कितना मेरे ऑवर्स लग रहे हैं, देन यू विल कम टू नो द वैल्यू ओवर हियर। इसको भी हम 160 कर देते हैं, 160 कर देते हैं, 160 कर देते हैं, ऑलमोस्ट 20 डेज के ऊपर अभी हम इसको लेकर आ जाते हैं। फिर हम इसको कंप्यूट करते हैं इसी तरीके से जैसे हमने यहाँ दिया हुआ था, विच इज एक्चुअली 19, 19, 19, 15, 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
फर्क पड़ा है, देखिएगा अब आपके पास कितनी, पहले कितनी कम आ रही थी, 2000 समथिंग आ रही थी, अगर आप नीचे जाके देखेंगे तो यू विल कम टू नो कि आपके पास 2000 आ रही थी, नाउ द टोटल बजट इज 14,392। तो इस तरह शीट को आप जरा थोड़ा सा एक्सप्लोर करें एंड सी कि आपके पास रिस्क कॉन्टीजेंसीज दी हुई है इसके अंदर। मैं रिस्क कॉन्टीजेंसी वाली चीज और आपको करवा देता हूँ कि वो रिस्क कॉन्टीजेंसी आप कैसे कर सकते हैं। अगर आप रिस्क कॉन्टीजेंसी, लेट सपोज यू आर टेकिंग इट ऑन अ थर्ड, सॉरी रिस्क कॉन्टीजेंसी अगर आप देखते हैं फॉर से 30%, देन यू विल कम टू नो कि हमारे पास रिस्क कॉन्टीजेंसी की वैल्यू क्या है। सो बेस लाइन इसके वैल्यूज क्या आ रही हैं, अगर हम इन पैरामीटर्स को फिल करें तो देन हमारे पास जो वैल्यूज आएंगी ना, वो बेस लाइन ऑवर्स एस्टिमेट आपके पास देखें 2.560 यहाँ आ रहे हैं, और कुछ बेसिकली ऑवर्स को रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पर ना। सो आपको कंप्यूटेड वीक्स मिलेंगे, इसके बाद आपके पास एस्टिमेटेड कॉस्ट आ रही होगी। अब एस्टिमेटेड कॉस्ट आपके पास किस वेरिएबल से मीट कर रही है? एस्टिमेटेड कॉस्ट आपको जो आप यहाँ पे दे रहे हैं ना, तो आपको ऑटोमेटिकली ये कैलकुलेट हो रही है। अगर पर माइल स्टोन अगर आप देखने की कोशिश करेंगे, एस्टिमेटेड कॉस्ट आपके पास G16 मल्टीप्लाई बाई E16। E16 आपकी ये वाली कॉस्ट आ रही है, और ये जो फार्मूला आपको दिया हुआ है, ये फार्मूला कंप्यूट कर रहा है इसको, इसको और किस वेरिएबल को, इन सब वेरिएबल को एस्टिमेट कर रहा है। ओवरली रेट आपने यहाँ बता रखे हैं। अच्छा, सो फॉर सेक मैं अपने ओवरली रेट यहाँ पर भी अगर डिफाइन कर देता हूँ कि मैंने यहाँ $10 डिफाइन कर दिए, $10, यहाँ $8 डिफाइन कर दिए, यहाँ मैंने $7 डिफाइन कर दिए, यहाँ मैंने $5 डिफाइन कर दिए, और यहाँ मैंने $3 डिफाइन कर दिए। सो मेरे पास ये वैल्यूज आनी शुरू हुई एग्जैक्टली। असल में मैंने वैल्यूज यहाँ पे डिफाइन नहीं कर रखी थी, ये मेरे पास बजट एस्टिमेशन कितनी दी हुई है। अब इसमें सेकंड क्लास को भी दिखाता हूँ, आप यहाँ देखिए इन पे वैल्यूज नहीं आ रही ना आपके पास, इसलिए नहीं आ रही कि हमने यहाँ इनके ओवरली रेट नहीं डिफाइन कर रखे। सो जो आपके पास ओवरली रेट है वो आप अगर डिफाइन कर देते हैं, लेट्स सपोज आपने $10 डिफाइन कर दिया, इसी तरह आपने यहाँ डिफाइन किया। दो पैरेलल क्लासेस चल रही है, मैं पहले एक को अपडेट करता हूँ फिर दूसरे को। सो आपके पास अब कंप्लीट एस्टिमेशन आने लगी। अब अगर आप यहाँ आके देखेंगे तो आप देखेंगे ये टेबल आपके फिल होना शुरू होगा, ये कंप्लीट हो गया। इसी तरह प्रोजेक्ट मैनेजमेंट की भी जो वैल्यूज है ना, जब आप इनको फिल करने की वो करेंगे कि आप इनको फिल करेंगे, देन यू विल कम टू नो ये वैल्यू आपके पास आ रही है।
ये आपको डेटा शीट से यहाँ से पता चलेगा। अब यहाँ से आपने जितनी इनकी वैल्यूज ओवर ली, प्रोजेक्ट मैनेजर के रेट आपने दिए हुए थे क्योंकि $20 ओवर है, मेरे पास काम कर रहा है, प्रोजेक्ट कंट्रोल ऑफिस 10 ऑवर्स पे काम कर रहा है, मैनेजमेंट ऑफिस $8 पे काम कर रहा है, टेक्निकल लीड की मैंने वैल्यू क्या लगा रखी थी $10 लगाई हुई थी, एनालिस्ट की वैल्यू मैंने $8 लगाई हुई थी, लीड डेवलपर्स की $7 लगाई हुई थी और डेवलपर की भी की $5 लगा रखी थी। ये एक एस्टिमेटेड वैल्यूज है, आप डिफाइन करके बता सकते हैं, जब आप उसको वापस आके देखेंगे ना तो आपको ये वैल्यूज भी फिल हुई में मिलेंगे। इनिशियली आप यहाँ देख लीजिए, मैं ये वैल्यूज आपके पास नहीं आ रही, ठीक है, और इसकी वैल्यू की रीजन ये आ रहा है कि जो यहाँ पे दिया हुआ था वैल्यू, वैल्यू की एंट्री दी हुई है वो कोरिलेट कर रही है डेटा को शीट, डेटा की शीट के साथ जो इसके बराबर में दी हुई है। तो मैं इसकी डेटा की शीट को भी आपको दोबारा दिखाता हूँ। इनिशियली मैंने प्रोजेक्ट मैनेजर को दिए $20, देन आई हैव टेकन प्रोजेक्ट ऑफिस $10, देन $8, देन $10, देन $7, देन $5 फॉर द, नहीं कहीं गलती हुई, यहाँ $8 आता था, यहाँ $7 आएगा, यहाँ $5 आएगा। तो मैं वापस आके अगर देखता हूँ तो मेरे पास तमाम वैल्यूज फिल होकर आ जाएंगे, मेरे पास कंप्लीटली वैल्यूज फिल हो। अब आपको ये जो मैंने आपको समझाने वाली बात थी कि वीक इन ओवर्स जो आपके पास आ रहे हैं ना, सो ज्यादा चीजें आपने मेजरली देखनी है कि जो एस्टिमेटेड ओवर्स आपके पास आ रहे हैं वो यहाँ पर कितने आ रहे हैं, एस्टिमेटेड ओवर्स उनको आपको बड़े तरीके से देखना पड़ेगा कि वो कितने चेंज हो रहे हैं और कितने आपके पास शो हो रहे हैं। अगर एस्टिमेटेड ओवर्स आपने सही वर्क ब्रेकडाउन स्ट्रक्चर में कैलकुलेट कर रखे हैं, देन यू विल फाइंड कि आपके पास जो डिटेलिंग आएगी वो बिल्कुल एग्जैक्ट आएगी, उसमें कोई ऐसा इशू नहीं होगा। आई बिलीव मेरे ख्याल 11 बच्चे एक क्लास में और 17 एक दूसरी क्लास में। फेजेस चेंज कर सकते हैं, बिल्कुल चेंज कर सकते हैं। अब क्वेश्चन पूछ रहे हैं, अगर आपको कोई पूछना है तो फेजेस आप बिल्कुल चेंज कर सकते हैं। इसलिए चेंज कर सकते हैं कि अगर आपके डिपेंड फेजेस आर एक्चुअली डिपेंडिंग अपॉन योर टाइम, आपका अगर आपका हार्डवेयर का प्रोजेक्ट है तो आपके फेजेस चेंज होंगे, मगर मेनली ज्यादातर फेजेस यही रहते हैं। ये वो तमाम ओवरऑल फेजेस हैं जिसके अंदर आप डिटेल डिजाइन की आप बात कर रहे हैं तो आप इंफ्रास्ट्रक्चर डिजाइन पे आ जाते हैं, डिटेल डिजाइन आप सॉफ्टवेयर में करते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर डिजाइनिंग आप हार्डवेयर में कर रहे होते हैं, नेटवर्क में कर रहे होते हैं, कोड एंड यूनिट टेस्टिंग अगर आप यहाँ सॉफ्टवेयर में कर रहे होते हैं तो आप हार्डवेयर में आप कॉन्फिगरेशन मैनेजमेंट कर रहे होते हैं कि कॉन्फिगरेशन कर रहे होते हैं। नहीं, इंटरमीडिएट फेजेस में इसका जिक्र है, अगर आप देखेंगे तो इनकी हर फेज की एक वैल्यू दी हुई है। मैं आपसे इंटरमीडिएट की वो पिक्चर भी शेयर कर लूंगा जिसके अंदर प्रॉपरली उसकी डिटेलिंग दी हुई है। अगर आप इंटरमीडिएट सर्च करेंगे गूगल पे तो मेरे ख्याल तीसरी या चौथी जो इमेज आ रही होगी उसमें उसकी डिटेलिंग दी हुई होगी कि उनकी वैल्यूज क्या आ रही है। वो कोई पॉइंट्स में होती हैं, मल्टीपल रीजन ये होता है कि वो मल्टीपल्स होती हैं, यानी कि मल्टीपल फेजेस होते हैं, तो वो परसेंटाइल स्कोर के अंदर लिखते हैं, यानी 0.70, 0.30, तो 0.70 में 70% 0.30 P1 करना। ये सवाल मेरा ख्याल है लास्ट डेट आप सर मंसूर से जाके पूछिए, वो आपको सही जवाब देंगे इसका। ओके जी, फॉर दिस इज एंड फॉर टुडे सेशन, और आज के सेशन में खत्म करता हूँ। फिर भी कोई क्यूरी हो तो आप ईमेल कर सकते हैं आप टीचर को और उनसे पूछ सकते हैं।